हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और आज हम लोग खेलने वाले हैं माइनक्राफ्ट का सेकेंड एपिसोड। और मैंने अपनी एक स्किन भी चूज कर ली। देखिए कैसी लग रही है। ये स्किन मुझे बहुत अच्छी लगती है। तो गाइस आज मैं सोच रहा हूँ कि मैं जहाँ से मैंने देखा था कि मैं आयरन लाऊंगा वहीं से मैं लाऊंगा। और मैं आपको दिखा दूँ कैसे हम लोग थर्ड पर्सन मोड करते हैं और फोर्थ पर्सन मोड करते हैं। देखिए ऐसे यहाँ पे ये ऐसे कर सकते हैं, ऐसे कर सकते हैं। और ये फर्स्ट पर्सन मोड जिससे हम लोग नॉर्मल तरीके से रहते हैं। ये डॉट लो। गाइस आज मेरे साथ बहुत गाइस आज मेरे साथ बहुत बुरा चीज़ हुआ। मैं आपको कुछ दिखाता हूँ। मैं सो के उठा, एक ज़ॉम्बी विलेजर बन गया। चलो मैं उसके लिए भी नहीं कुछ बोलूँगा, लेकिन फिर यहाँ पे दो दो स्केलेटन्स थे। हाँ, और फिर जैसे ही मैं निकलने का सोचा, बाहर से क्रीपर आ गया और वो फट गया। ये क्या हो रहा है मेरे साथ। मुझे तो लगता है फिर मैं अपना घर बनाऊंगा। ये घर बेकार था, वैसे भी इसमें कोई बेड वेड था नहीं। और गाइस मैं सबसे पहला काम कि मैं सैंड टेम्पल से 1 मिनट, बस स्टिक्स नहीं है यार, क्यों नहीं है। रुके तो गाइस मैं किसी के घर से चेस्ट लाता हूँ, फिर उसे अपने घर में लगाता हूँ। मैं खुद का घर तो नहीं है तब भी। गाइस हाँ, मैंने एक बकेट भी बनाई थी, मैं उसके बारे में बताना भूल गया। क्या गिरा हूँ स्पाइडर ही गिरा हूँ। क्या ही चेस्ट। भाग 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 मेरा घर। ये कौन है? लेदर वर्कर। तू तो आर्मर है। तू बहुत अच्छा आदमी है। मैंने पहले आर्मर भी था मेरे पास। तो ये बूट्स कितने के दे रहे? 4 अभी रुक जा सा, फिर देखना मैं कितना अमीर हूँगा ना। डायमंड आर्मर जब आएगा ना मेरे पास तब दिखाता हूँ। शार्पनेस और चैनलिंग की बुक, सैडल लेके जाता हूँ। मैं घोड़े का टीम कर लूँगा। ये रॉटन फ्लैश फेंको। बोन भी लेके चलता हूँ, शायद मिल जाए वो डॉग। डायमंड पिकैक्स को एकदम स्क्वायर रखो, मुझे उसको नहीं। और ये गोल्डन एप्पल और एन्चेंटेड गोल्डन एप्पल। एक शील्ड भी रख देता हूँ। इस गोल्डन स्वॉर्ड की जगह तो नहीं, गोल्डन स्वॉर्ड भी तभी अच्छी है। यहाँ पे रख लेता हूँ गोल्डन स्वॉर्ड। ये भी रख लेता हूँ। क्या ले क्या रख, यहाँ पे एक बो रख लेता हूँ। चलिए चलते हैं। और गाइस मैंने ऑफलाइन में एक मेरी चेयर भी बनाई है। ये देखिए, घुस जा घुस जा घुस जा। हाँ घुस गया। अगली बार से मैं यही बैठ के इंट्रो करूँ।
गाइस मैं आपसे बात कर रहा हूँ, बोलिए कि यहाँ पे एक भी घोड़ा नहीं है। हाँ गाइस मैं पहुंच गया अपने घर। सो जा गाइस, मुझे घोड़ा तो नहीं मिला। ये क्या बेकार, क्या रखूं? हाँ स्टार्टर रख देता हूँ। हाँ तो गाइस मैंने एक दिन वो वाला वहाँ एक जगह पे आयरन देखा था। वो मैं हर चीज भटक जाता हूँ यार। मुझे पहले टीएनटी लाने हैं। अरे गाइस मैं भूल जा रहा हूँ कि तो सोलर टॉर्च बिल्ली को मारने समय सर मिलता भी है, उसे मारूंगा मैं। ये रहा श्राइन टेम्पल। नो के नो टीएनटी मुझे ले जाना है। नो के नो कितने? 9। ओ गाइस याद है पिछले एपिसोड में मैं उड़ने लगा था, वो मुझे पता चल गया क्या गलती हुई था। गाइस हुआ कि मैं कल टूलबॉक्स से खेल रहा था पिछले एपिसोड में। इस बार मैं सिर्फ माइनक्राफ्ट ऑन करके खेल रहा हूँ, तो मैं ये गलती हुई कि हम टूलबॉक्स में फ्लाइंग मोड ऑन करके छोड़ दिए थे। मुझे खुद पता नहीं था कि ये कोई मोड भी है। जब मुझे पता चला ये टूलबॉक्स में फ्लाइंग मोड में ऑन रह गया, तब मैं तो सोच रहा था फ्लाइंग मोड मतलब मैंने तो कभी माइनक्राफ्ट में फ्लाइंग मोड देखा ही नहीं है सर्वाइवल में।
मुझे गाइस लग रहा था कि यहाँ पे ये क्या क्या बोलते हैं, क्या नाम था, अरे बिल्ली मुझे स्ट्रिंग्स चाहिए, स्ट्रिंग्स। थैंक यू बिल्ली, बिल्लू रानी, बहुत सियानी हो तुम। 3 स्ट्रिंग मिल गए। मैं एक रबर स्टिक से, यहाँ पे स्टिक्स की कमी क्यों होती है? डिस्पॉन हो गए वो सामान, मेरे इन्वेंटरी में आ गए। नहीं इन्वेंटरी में तो नहीं, तो मुझे ये इस रेगिस्तान में ढूंढना पड़ेगा उस चीज को। कहाँ है वो चीज? वो है यही वो चीज, इसका भी नहीं पदार्थ। इतने बड़े रेगिस्तान में वाह, 2 गाइस मिशन है कि मुझे कि मैं फिशिंग करूं। बहुत सारी चीजें ऐसा फिश, चलो अच्छी चीज है। फिश, मुझे कैट भी टेम करनी। क्रीपर मुझसे दूर भागे। गाइस मैं कुछ मछली पकड़ने के बाद मिलता हूँ। गाइस मैंने बहुत सारी मछलियाँ पकड़ ली, ये 2 है, ये 5 है। चलिए कैट टेम करते हैं। यहाँ पे जैसा सो के उठता हूँ। Respawn point set. You can only sleep at night. Respawn point set. You can only sleep at night. रात रात हो जा, तब तक मैं शील्ड लगा लेता, मैं तो सो जाता।
कैसे क्या हुआ है सायरन गोलम को? केव में हूँ। ये है बेल ले लेता हूँ, मेरे काम में आएगी। कितनी बनी? 19 एक थी ना पहले, 19 ही बनेंगे। बिल्लियाँ कहाँ हैं? बिल्लियाँ। I got some cats. Where is the cats? Cats? ब्रेड भी डालते थे। मुझे नहीं करना यार, मैं तो इस वीडियो को बनाते था कि हटो यार। गाइस हाँ, 2 पावर फिश भी हैं। कैरेट और स्टिक नहीं चाहिए मुझे, मैं बनाऊंगा फिर मैं राइड कर सकता हूँ पिक के। और गाइस मैं चलता हूँ अपने सीट पे विराजमान होने के लिए। कहाँ से घुसते हैं? गाइस पहले तो मैं घुस जा रहा था। रन। स्प्लिट करने के लिए मुझे रन रन। गाइस मुझे बहुत डर लग रहा है, मैंने एक विलेजर को तो जो हिट कर दिया। और गाइस मैं अभी वीडियो भी एंड करने वाला हूँ। ये खड़ा हो गया सेटिंग। हम सर्वाइवल को क्रिएटिव करने वाले थे अभी। ये तो गाइस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय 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 बाय। और ये घंटा बजाना मत भूलिएगा, सब्सक्राइब कीजिए फिर घंटा बजाइए। बाय।